दोस्तों, इस बदलते मौसम में आपको ज़ुकाम, बहुत ज़्यादा सर्दी है, आपके बच्चे परेशान हैं, छींकते-छींकते दोस्तों आपको ज़ुकाम बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहा है। तो आपको एक घरेलू नुस्खे के बारे में इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं, जिससे कि आपकी सर्दी-ज़ुकाम हमेशा-हमेशा के लिए बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। सबसे पहले दोस्तों आपको एक अदरक का टुकड़ा लेना है और उसे साफ़ पानी में बिल्कुल अच्छी तरह से धो लेना है और उसका छिलका चाकू की सहायता से उतार देना है। बिल्कुल छील करके साफ़ कर लेना है और उसे कद्दूकस से छोटा-छोटा टुकड़े में छील लेना है दोस्तों। दोस्तों इसके बाद आपको 10 से 12 तुलसी के पत्ते लेने हैं और उसे पानी में अच्छी तरह से धो करके साफ़ करके रख लेने हैं दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आपको 6 से 7 काली मिर्च लेनी है, जिसे अच्छी तरह से पीस करके बारीक कर लेना है और उसे रख लेना है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आपको 1 गिलास पानी किसी भगोने में डाल देना है और उसे गर्म करना है दोस्तों। और इसके बाद दोस्तों आपको अदरक का पेस्ट जो हमने तैयार किया था और काली मिर्च की जो हमने पेस्ट तैयार किया था और तुलसी के पत्ते, ये सारी चीज़ें उस पानी में डाल कर के लगभग 5 मिनट तक अच्छी तरह से उबालना है। उबालने के बाद में उसे नीचे उतार लेना है दोस्तों। अब इस पानी को दोस्तों किसी छलनी की सहायता से छान करके किसी बर्तन में रख लेना है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों आपको 1 चम्मच शहद लेना है दोस्तों और उस पानी को जो हमने छाना था, उसमें 1 चम्मच शहद को अच्छी तरह से मिला करके आपकी दवा तैयार होगी दोस्तों। और आपको ये सुबह 1 चम्मच, दोपहर को 1 चम्मच, 1 चम्मच शाम को, इस तरह से आपको इसको इस्तेमाल करना है दोस्तों।